जब हिजाबे पर्दा गैबत उठाया जाएगा, एक दिन वो आएगा। He is an Islamic scholar and khatib Ahlul Bayt, PhD in English literature from Motilal Nehru National Institute of Technology, Allahabad. Since 2008, he has been teaching English language at various national universities. Presently, he is posted as a faculty in English Literature and Communication Skills, Department of English at Maulana Azad National Urdu University. He is also a faculty in Islamic Studies at the Federal Online Islamic University, guest Islamic scholar in various programs on Channel Win, Al-Muntazar TV and other online international Islamic platforms. He's a published poet and author. His book on poetry called Shades of Solitude was recently published and is available on the Amazon store. He is an international interfaith speaker, having addressed audiences in various countries, member of the Progressive Literary and Cultural Society. He is also a member of the World Association of Academicians and Researchers. With such a wonderful introduction, it gives me great privilege and pride to welcome on stage for the topic, Does Imam Mahdi alayhi salam have knowledge of the unseen? Kya Imam Zamana alayhi salam ko ilm-e ghaib hai? We welcome Dr. Sayyid Qudsi Rizvi sahab on stage. La hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyy al-azim. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا مولانا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين وَلَعْنَةُ اللَّهِ عَلَىٰ أَعْدَائِهِمْ أَجْمَعِينَ أَمَّا بَعَدْ فَقَدْ قَالَ اللَّهُ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَىٰ فِي الْقُرْآنِ الْكَرِيمِ بسم الله الرحمن الرحيم عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا من إلا من ارتزى من رسول صلوات بر محمد وآل محمد معزز علماء کرام محترم سامعین اور the promised مہدی کی entire team خوش قسمتی ہے کہ آپ نے اس عظیم پروگرام میں مجھے چند منٹ اپنے معروضات کو آپ کے سامنے پیش کرنے کا موقع دیا اس سے قبل کہ میں اپنے ٹاپک پر کچھ بیان کروں ایک جملہ میں تمام سپیکرز کے لیے اور سامعین کے لیے کہنا چاہتا ہوں کہ تمام ٹاپکس نہایت وسیع ہیں اور بہت کمپریہنسو ہیں ڈیپ ہیں واقعاً یہ بہت ہنر کی بات ہے کہ اس پہ 12 منٹ اس علم کو انکیپسولیٹ کر کے عوام تک پہنچانا جس کے لیے 1 گھنٹہ بھی بہت کم ہے اگر ہم تفصیل میں جائیں اور باقاعدہ بیان کریں تو اس پر جو ہم ذاکرین اکثر کہتے ہیں کہ ایک عشرہ ہو سکتا ہے تو واقعاً ایک عشرہ اس پہ پڑھا جا سکتا ہے بہت سے اس کے اندر ڈائمنشنز ہیں بہت سے اس کے اندر زاویے ہیں اور آپ کی بھی تعریف ہے کہ آپ مستقل ہم لوگوں کو برداشت کر رہے ہیں متحمل ہو رہے ہیں ان باتوں کے لیے اپنی باتوں کو میں بہت آسان رکھوں گا اور میں یہاں سے شروعات کر رہا ہوں کہ یہ جو موضوعات دیے گئے ہیں ان کا ایک پس منظر ہے اور وہ پس منظر یہ ہے کہ موجودہ دور میں کوئی نئی بات نہیں ہے مگر بار بار شکوک اور شبہات کو ابھارا جاتا ہے تاکہ ان کو مومنین کو عقائد حقہ سے دور کیا جا سکے اور بدعقیدگی کا وائرس ان کے دماغ میں ڈال دیا جائے اور اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ ایک طرف تو وہ لوگ کے جو ان وائرسز کو پھیلا رہے ہیں وہ اپنے کو سکولرز کہلواتے ہیں ہم نے بھی بڑی گہری فکر کی ہے اور بہت کیا کہتے ہیں سمجھا ہے ریسرچ کی ہے ایک ایسی چیز لے کے آ رہے ہیں کہ جو اب تک نہیں تھی تو ان کو یہ نہیں معلوم ہے کہ یہ بڑے پرانے اعتراضات ہیں اور یہ کوئی نئی چیزیں نہیں ہیں کہ جو بیان ہو رہی ہیں اب یہ الگ بات ہے کہ ہاں آپ کا
होराइजन थोड़ा ब्रॉड हो गया है और आपकी पहुंच जो है वो दूर तक हो गई है, पेनेट्रेशन ज़्यादा हो गया है। वरना ये शकूक और शुबहात, ये एतराज़ात बड़े कदीमी हैं और हमारे उलमा इनका मुफस्सल और डिटेल्ड और कन्विंसिंग जवाबात लिख चुके, दे चुके। वही आपके सामने पेश करना चाहता हूँ कि क्या इमाम ज़माना अज़ल्लाह ताला फ़रजहु शरीफ़ के पास इल्म गैब होता है? क्या वो इल्म गैब जानते हैं? अजब सवाल है भाई। इसका जवाब मैं अभी से दे दूं कि हाँ होता है, नहीं होता है तो आपको इस पे दिक्कत क्या है, और अगर होता है तो आपको क्या परेशानी है? उनके इल्मे गैब होने या न होने से आपकी हिदायत या मारिफत में कौन सी कमी आ जाएगी? आप उनसे मोहब्बत करना छोड़ देंगे अगर वो कुछ नहीं, अगर इल्मे गैब नहीं रखते हैं? तो ये सवाल जो बेसिकली उठाया जा रहा है, इसके पीछे एक तकसीरी जाविया है, मुकस्सरीन का जाविया है कि कहीं ना कहीं से कुछ ना कुछ तो हल्का कर दो, कुछ ना कुछ तो कमी उसके अंदर पेश कर दो। तो उनकी खिदमत में अर्ज ये है कि इल्म कहते हैं जानने को, पहचानने को, और क्योंकि ये खुद मेरा अपना फ़लसफे का मौजू रहा है जिसको फिलोसफी में एपिस्टेमोलॉजी कहा जाता है, यानी जब इल्म की हकीकत पर गुफ्तगू हो, उसके नेचर पर गुफ्तगू हो, जो इस वक्त मौजू नहीं है इंशाल्लाह फिर कभी, कि खुद हकीकत इल्म क्या है, इल्म कहते किसे हैं, इल्म कैसे हासिल होता है। आसान लेमैन की जबान में जानना, समझना, मालूम करना, जब मालूम होगा तो उस पर इल्म सादिक आएगा। अल गैब इल्म उल गैब, गैब यानी वो मा गाबा अनिल अबसार, जो या तो निगाहों से छुपा हुआ हो या फिर आपके फाइव सेंसेस से छुपा हुआ हो, जो आपको नहीं मालूम है वो आपके लिए गैब है, मुमकिन है मेरे लिए शुहूद की मंजिल में हो। तो इस बात पे गौर कीजिएगा, अगर अल्लाह को कहा जा रहा है कि आलिमुल गैब व शहादा, तो उसके लिए क्या चीज गैब है? वो कह रहा है कि वो इल्म गैब रखता है। नऊज़ु बिल्लाह, क्या उससे भी कुछ छुपा है कि उसने कोशिश करके जान लिया कि अब हम आलिम गैब हो गए? नहीं, ये रिलेटिव बात है। जो आपको नहीं मालूम है उसके अलावा जो भी मखलूक है वो किसी ना किसी जाविये से कुछ नहीं जानती है। अगर मुतलक जानती है तो फिर मखलूक और खालिक में फर्क क्या रह गया? अल्लाह इल्म कुल का मालिक है, जो मुतलक इल्म है, और ये उसका जाती इल्म है, उसे किसी ने अता नहीं किया है, ये बिज़ात वो आलिम है। और उसके अलावा जो भी हैं वो इता की मंजिल पर है कि अल्लाह उन्हें देता है तो वो जान जाते हैं। इसीलिए कुरान मजीद ने दो तरह के लोगों का जिक्र किया, बाज़ वो हैं कि जो एम्पिरिकल नॉलेज से, यानी मैं इसको एक अच्छे जुमले से कहूं कि तजर्बात की बैसाखियों के सहारे टटोल टटोल के हकीकत तक पहुंचना एक इल्म कहलाता है, और बाज वो होते हैं कि जो साहेबान उतुल इल्म है, यानी वहां से यहां इल्म लेके आए हैं, जिनके यहां कोई डाउट नहीं होता है, कोई शक नहीं होता है, कोई तखमीना नहीं होता है, उनके यहां कोई जो है वो इस तरह की बातें नहीं होती हैं कि वो कंजेक्चर्स लगाएं, बल्कि वो ऐसे इल्म के मालिक होते हैं कि वो खुदा के इल्म का मजहर इस कायनात में कहलाते हैं। तो जो इल्मे इलाही का मजहर हो उनसे छुपा क्या होगा इस कायनात में, पहली बात। दूसरी चीज ये कि अल्लाह है आलिमुल गैब, हमारे रिलेटिव टर्म है कि जो हमको नहीं मालूम है उसकी वो उसको इजहार कर रहा है। अब इसी कुरान मजीद से पूछ लीजिए, क्या अल्लाह माज़ अल्लाह इतना बखील है कि गैब में बाज़ चीज़ों को रखा भी है और अपनी ज़ात तक महदूद कर दिया कि हम ही जानते हैं और हम ही उसका मजा ले रहे हैं, किसी कुछ नहीं बताएंगे हम? तो सवाल ये है कि फिर आपने गैब रखा क्यों उसे? इल्म इल्म कुरान अगर फकत अल्लाह ही को मालूम हो तो फिर जो उसके टीचर हैं वो इससे गायब है तो फिर क्या पढ़ाने आए हैं? इसका मतलब कि जब अल्लाह कह रहा है कि वह इंदहु मफातिहुल गैब, उसके पास गैब की कुंजियां हैं, तो वो अगर, यानी कुछ गैब है जो खुलेगा इस कुंजी से, अगर वो किसी को इस ये मिफ्ताह या मफाती दे दे, इन कुंजियों को हवाले कर दे, तो वो भी उसकी मदद से इन गैब के तालों को खोल कर गैब को हासिल कर सकते हैं। तो अल्लाह की कुदरत में है कि वो दे सकता है, इसलिए कि वो इतना बखील नहीं है। कुरान ने कहा है कि वो अपने गैब पर जनीन नहीं है, वो बखील और कंजूस नहीं है कि वो किसी को न दे, बल्कि वो जिसको चाहता है लेमनिर तजा मिर रसूल, उस रसूल को इल्म गैब दे देता है जो उसकी निगाह में मुर्तजा हुआ करता है। अब जरा कायनात में देखिए कि कौन है कि जो उसके मुस्तफ़ा बंदे हैं, कौन उसके मुर्तजा और मुजतबा बंदे हैं। कुरान मजीद ने मुजतबा भी लफ्ज़ यूज़ किया है इल्म गैब के लिए,
और मुर्तजा भी इल्म गैब के लिए यूज किया है। अब जहां भी अल्लाह की इज्तिबा और अल्लाह की इर्तिजा पाई जाएगी, यानी वो नफूस के जो रजाए इलाही का पैकर होंगे, वो इल्म इलाही से इल्म गैब को जानते होंगे। बिल्कुल सामने की बात है। अब कुरान मजीद से पूछ लें आप कि क्या अल्लाह ने अपने अंबिया और मुरसलीन को इल्म गैब नहीं दिया? अल्लाह खुद रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के लिए कह रहा है कि नूही है, हम आपकी तरफ वही करते हैं, दालिका मिन अंबाइल गैब, ये गैब की खबरें हैं जो हम आपको बता रहे हैं। पहला इसका प्रेमिस या लॉजिकल प्रेमिस, रसूलुल्लाह के पास इल्म गैब है। अल्लाह खुद कह रहा है कि हम आपको गैब की खबरें दे रहे हैं और हम इत्तला नहीं देते मगर उसको कि जिसको हमने मुजतबा कर लिया हो। रसूलुल्लाह मुजतबा नहीं है इस कायनात में। अगर रसूलुल्लाह मुर्तजा नहीं है, मुजतबा नहीं है, मुस्तफा नहीं है, तो फिर कौन साहब है? और अल्लाह कह रहा है कि हम अपने मुजतबा को इल्म गैब देते हैं। ले मनिरतजा, जिससे अल्लाह राजी हो जाए, जो अल्लाह के नजदीक रजा का हामिल हो, जो अल्लाह से राजी हो, अल्लाह उससे राजी हो, हम उसको इल्म गैब देते हैं। तो यानी साबित हुआ कि रसूलुल्लाह के पास इल्म गैब है। रसूलुल्लाह से पहले जनाब ईसा कह रहे हैं कि मैं अगर चाहूं तो तुमको बता सकता हूं तुमने अभी क्या खाया है, क्या खा के आए हो, कहां अपना खजाना छुपा के रखते हो, ये इल्म गैब नहीं तो क्या है? आपने क्या खाया है तो हमने देख लिया, तो हमारे तो शहूद की मंजिल पर है। मगर असलम साहब, मौलाना असलम साहब जब तशरीफ नहीं लाए थे तो अगर इनसे पूछा जाए बताइए मौलाना हम लोग क्या खा रहे हैं इस वक्त, अब अगर वीडियो कॉल नहीं हो रही तो नहीं बता पाएंगे। वो आमतौर से एक हो सकता है कि मुर्ग खा रहे हों, बकरे का सालन खा रहे हों, लेकिन यहां कुछ और था, तो इनके लिए ये गैब था। लेकिन क्योंकि हम सब देख रहे थे कि हम क्या खा रहे हैं, तो ये हमारे लिए शुहूद की मंजिल में है। यानी गैब उसे भी कहते हैं जो किसी के लिए छुपा हो मगर दूसरे के लिए आया हो। आपके अंदर खुद एक गैबी दुनिया मौजूद है। आप इंसाफ से बताएं, अगर बायोलॉजी की बुक में आपने अपनी पूरी एनाटॉमी को नहीं देखा होता तो आपके लिए पूरी एनाटॉमी गैब ही तो है। लेकिन क्योंकि उस बायोलॉजिस्ट ने और उस एनाटॉमिस्ट ने अंदर डाइसेक्ट करके आपके आजा और जवारे को देख लिया, लिहाजा वो उसका आलिम हो गया, आपके लिए अभी भी गैब है। कि आपको अपना डीएनए दिखाई देता है, कि आपको आरएनए दिखाई देता है, प्रोटीन कैसे बनता है आपको दिखाई देता है, राइबोन्यूक्लिक एसिड क्या होता है आपको दिखाई देता है, यहां पे जो लिक्विड है वो दिखाई देता है, इमेज कैसे अंदर जाके उल्टी होकर इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल में कन्वर्ट हो रही आपको दिखाई देता है। पूरा का पूरा वजूद इल्मे गैब है। और अल्लाह कह रहा है कि मुत्तकीन की सिफत यह है कि अल्लज़ीना युमिनूना बिलगैब, जो गैब पर ईमान रखते हैं वही मुत्तकी हुआ करते हैं। तो जब रसूलुल्लाह के पास इल्म गैब है तो अब दूसरी आइए जनाब, जो आप एतराज कर रहे हैं, तो क्या हमारी अहादीस मुअतबरा में ये नहीं साबित है कि जो कुछ रसूलुल्लाह के पास इल्म है, ये इल्म नबूवत जो है वो ट्रांसफर होता है औसिया ए इलाहिया को, जो अल्लाह के वसी जो अल्लाह के जो है वो वली हैं और रसूलुल्लाह के वसी हैं, और ये हमारे यहां मुसलमात तशय्यो में से है। उलमा बैठे हैं वो तस्दीक करेंगे कि जो इल्म नबूवत है और जो इल्म आखिरुज़्ज़मान नबी है वो सब का सब अमीरुल मोमिनीन तक ट्रांसफर हुआ वैसा ही के जैसा रसूलुल्लाह के पास था। और ये अपने को आइमा ताहिरीन कहते भी थे कि हम वारिसान इल्म नबी हैं। तो जब रसूलुल्लाह के पास इल्म गैब है तो ये ट्रांसफर हो गया विरासत में, तो जब ट्रांसफर हो गया तो फिर एक के पास है तो फिर आखिरी के पास भी है। अगर अमीरुल मोमिनीन के पास भी है तो आखिरुल जमान इमाम महदी के पास भी इल्म गैब है। एक सलावत भेज दे मोहम्मद व आले मोहम्मद पर, क्योंकि अब वक्त दामने वक्त में गुंजाइश नहीं है, मुश्किल से कुल 20 सेकंड्स हैं, लिहाजा मैं एक दलील और दे के बात को खत्म कर दूं कि हमारे लिए तो अजहर में नशम से बिल्कुल सामने की बात है। हमारे आइम्मा इल्म गैब जानते हैं, नॉलेज ऑफ द अनसीन उनके पास होती है। अगर आप आइम्मा के दौर को मुक्का मुतालिया करें, जिन साहब ने यह एतराज किया है उन्होंने कुछ नहीं पढ़ा इमामों के बारे में, हर इमाम अपने मौत की खबर दे रहा है, इल्म गैब नहीं है, बता रहा है कि हमारी तजहीद व तकफीन इस तरीके से होगी। इमाम हुसैन के पास करबला के वाकयात का बहुत कुछ इल्म था, वो जानते थे मेरा कातिल कौन है, वो नशेब भी जानते थे। ये किसी का बड़ा अच्छा जुमला है कि ये हुर नहीं है जो हुसैन को खींचकर करबला तक लाया है, बल्कि ये हुसैन है कि जो हुर को करबला तक लेके चले आए हैं।
कोई और नहीं ला सकता इमाम हुसैन को। इमाम हुसैन जानते हैं मेरा कातिल कौन है। इमाम हुसैन जानते हैं कि वक्त शहादत क्या है। लिहाजा तनाब वक्त को खींच के असर तक लेके चले आए हैं कि मेरे नाना ने मुझे खबर दी है कि तुम्हें कब शहीद किया जाएगा। ये इल्मे गैब नहीं तो क्या है। आप इमाम हसन अस्करी अलैहि सलातो व सलाम की जिंदगी का मुतालिया करें कुतुब रावंदी अल जराएह में, अल्लामा मजलिसी बहरुल अनवार में और मदीनतुल मआजिज में अल्लामा बहरानी कम से कम 150 वाकयात इमाम हसन अस्करी से नकल करते हैं जो गैब पर इत्तला पर हैं कि इमाम ने कसरत से इल्म गैब को बयान किया और बताया कि ये होने वाला है। एक शख्स ने कहा कि मौला मेरे यहाँ विलादत का वक्त है, एक नाम तजवीज करें। इमाम हसन अस्करी उसको जवाब में लिखते हैं कि अब तुम्हारे यहाँ विलादत का वक्त है, इंशाअल्लाह तुम्हारे यहाँ औलाद होगी और उनके ये दो नाम रखना जो दोनों नाम मेल नाम हैं, एक का नाम अब्दुल्लाह रखना एक का नाम अब्दुल रहमान रखना। उसने तो कहा था मेरे यहाँ विलादत होने वाली, इमाम बता रहे हैं कि तुम्हारे यहाँ ट्विंस होने वाले हैं और दोनों मेल होंगे। मैंने अपनी बात को ख़त्म किया। ये वो क्योंकि गुंजाइश बिल्कुल नहीं है, वरना आप देखें कि जिसके पास कुल कुरान का इल्म हो इस कुरान करीम से कोई चीज़ बाहर नहीं है। ला रतबिन वला यबिस इल्ला फी किताब मुबीन। और एक आयत और है कि वमिन गैबतिन फिस समाई वल अर्द इल्ला फी किताब मुबीन। तो जिसके पास सब का सब गैब किताब मुबीन में हो उसके लिए कुरान गवाही दे कि वमन इंदहु इल्मुल किताब, जिसके पास कुल का कुल किताब का इल्म है वो साहिब इल्म गैब नहीं होगा तो कौन होगा। और उसी इल्म के वारिस जो है वो हजरत हुज्जत अरवाहुल फिदा है कि जिनके पास इल्म नबूवत भी है और इल्म इमामत भी है। व आखिर माना अन अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। हम्बल टोकन अलहम्दुलिल्लाह, शुक्रिया बहुत बड़ा। एज डॉक्टर सैयद कुदसी रिजवी साहब वाज स्पीकिंग आई डेफिनेटली हैड गूज बम्प्स। आई डोंट नो अबाउट यू पीपल इन द ऑडियंस बट वेरी रेयरली डू वी कम अक्रॉस अ स्पीकर सो आर्टिकुलेट। हिज यूज ऑफ वर्ड्स, हिज क्लियर थॉट्स ऑन द टॉपिक, फैंटास्टिक मेटाफर्स दैट ही यूज्ड टू कन्वे एंड टू प्रूव हिज पॉइंट। We are really proud to have him in our community. Thank you very much for your very inspiring words. Sadaqallahul Aliyyul Azim.